नमस्कार, पोल्का बाय द वुमेन फॉर द वुमेन में मैं हूँ डॉक्टर वंदना। आज हम बात करेंगे बर्पिंग के बारे में। न्यूली बॉर्न बेबी को फीडिंग कराने के बाद हर बार ही बर्पिंग कराना मीन्स डकार दिलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। न्यूली बॉर्न बेबी को डकार क्यों दिलाना चाहिए, किस एज के बच्चे को डकार दिलाना चाहिए और कब तक और कितनी बार बेबी को डकार दिलाना चाहिए, बेबी को डकार दिलाने का सही तरीका क्या है और यदि बेबी को डकार नहीं दिलाते हैं तो कॉम्प्लिकेशंस क्या आ सकती हैं। तो आज हम इन्हीं सारे सवालों के जवाब देखेंगे। तो हमारा सबसे पहला सवाल है कि हम बेबी को डकार क्यों दिलाते हैं। न्यूली बॉर्न बेबी जब रोता है तो बहुत सारे एयर अपने अंदर ले लेता है और जब उसे फीड कराती हैं तो उसका पेट फूल जाता है। फीडिंग कराने के बाद यह एयर बबल बाहर आना चाहिए। इन एयर बबल को बाहर निकालने के लिए ही डकार दिलाई जाती है। यदि आप बेबी को डकार नहीं दिलाएंगे तो यह एयर उसके पेट में ही रहेगी, जिससे कि पेट फूलेगा, पेट में दर्द होगा और हो सकता है कि बेबी वोमिटिंग भी कर दे। इसके अलावा हिचकियां भी आ सकती हैं। अब है हमारा दूसरा सवाल कि किस एज के बेबी को डकार दिलाना चाहिए। तो जन्म के साथ ही बेबी जैसे ही फर्स्ट फीड करता है तब से लेकर बेबी को 8 to 9 मंथ तक हो जाने तक उसे डकार दिलाना है। फीडिंग कराने के बाद हर बार ही आपको बेबी को डकार दिलाना है। 10 मंथ्स या उससे अधिक की उम्र के बच्चे जब घुटने घुटने चलने लगते हैं तो उन्हें डकार दिलाने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि वो अपने आप ही एयर को निकाल देते हैं। अब हमारा तीसरा सवाल कि बेबी को डकार दिलाने का सही तरीका क्या है। तो बेबी को फीडिंग कराने के बाद में उसे कंधे पर खड़ा करके ले लें, पर ध्यान रखें कि उसका हेड आप अपने एक हाथ से होल्ड करके रखें, क्योंकि न्यूली बॉर्न बेबी अपने हेड को होल्ड नहीं कर पाते हैं। बेबी को कंधे पर इस तरह से लें कि उसका पेट थोड़ा सा दबे। यदि आप बेबी को ठीक से नहीं पकड़ोगे तो एक तो उसका सिर लुढ़केगा, जिससे कि उसकी गर्दन को नुकसान हो सकता है। दूसरा, यदि बच्चा बैंड पोजीशन में होगा तो भी उसका पेट नहीं दबेगा और बच्चा डकार नहीं ले पाएगा। और दूसरा तरीका है कि बेबी को गोद में लें और अपने एक हाथ से उसकी चिन को इस तरह से पकड़ें कि उसकी पूरी बॉडी बैंड हो जाए और दूसरे हाथ से बेबी के पेट को थपथपाते रहें। थोड़ी ही देर में बेबी डकार ले लेगा। अधिकतर बच्चे तो तुरंत ही डकार ले लेते हैं, पर कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो अब बहुत ज्यादा समय लगाते हैं। कई बार पेरेंट्स आकर कंप्लेन करते हैं कि बच्चा डकार नहीं लेता है, तो इसमें प्रॉब्लम पेरेंट्स की है कि वो ठीक से बच्चे को पोजीशन नहीं दे पाते हैं, जिसके कारण बच्चा डकार नहीं ले पाता है। कुछ बेबी डकार के साथ में थोड़ा बहुत मिल्क भी निकाल सकते हैं, बट डोंट वरी, एक नॉर्मल प्रोसीजर है। जब बच्चा डकार लेगा तो एयर के साथ में थोड़ा बहुत दूध आ सकता है, उसके लिए आप परेशान ना हो। कई बार पेरेंट्स यह भी कंप्लेन करते हैं कि बेबी को डकार दिलाओ, बस बेबी ने सुसु की और फिर से उसका पेट खाली हो जाता है। बस यही प्रोसीजर दिन भर चलती रहती है। उन मदर से मैं एक ही बात कहना चाहूंगी कि बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए। बेबी 9 मंथ्स तक यूट्रस में रहा है, जहाँ पर उसे हर पल पोषण लेने की आदत रही है। अब उसको अपनी इस आदत को बदलने के लिए थोड़ा सा समय चाहिए। आप बेबी का फीडिंग शेड्यूल बनाइए, उसे फीडिंग कराने के लिए टाइम फिक्स करिए। हर 2-2 घंटे में आप उसे फीड कराइए, ताकि उसे फीडिंग हैबिट डालने में प्रॉब्लम ना हो। अब हमारा चौथा सवाल कि बेबी को कितनी बार डकार दिलाना चाहिए। तो बेबी को फीडिंग कराने के बाद हर बार ही डकार दिलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कई बार मदर्स डे में तो डकार दिला देती हैं, पर नाइट में आलस के कारण और नींद के कारण वो बेबी को डकार नहीं दिला पाती हैं। नाइट में अक्सर फीडिंग कराने के बाद में उसे अपने आप से धीरे से अलग कर देती हैं, ताकि उसकी नींद डिस्टर्ब ना हो, जो कि कभी कभी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट कर सकता है। अब हमारा पांचवा सवाल कि यदि बेबी को डकार नहीं दिलाते हैं तो इसके कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकते हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया कि बेबी फीडिंग करते समय बहुत सारे एयर ले लेते हैं, रोते समय भी बहुत सारे एयर ले लेते हैं, जिसके कारण उन्हें पेट दर्द हो सकता है, हिचकियां आ सकती हैं, वोमिटिंग हो सकती है। ये तो थे थोड़े बहुत कॉम्प्लिकेशंस, पर कभी कभी इसके कारण बहुत ही खतरनाक कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकते हैं। क्योंकि यदि आपने फीडिंग कराने के बाद में बेबी को सीधे लिटा दिया और उसे डकार नहीं दिलाई तो बेबी अपने जो पेट में एयर है उसे निकालेगा, और एयर निकालने के साथ साथ कभी कभी दूध भी निकल आता है और वो दूध उसकी सांस की नली में जाकर फंस सकता है, जिसके कारण बच्चे को सांस लेने में तकलीफ हो सकती है और बच्चे की मौत भी हो सकती है। इसलिए इन सभी कॉम्प्लिकेशन से बचने के लिए सबसे आसान तरीका है कि आप बच्चे को डकार जरूर से जरूर दिलाएं। न्यूली मदर्स को बर्पिंग करानी नहीं आती है, डिलीवरी के बाद में उसे थकावट ज्यादा रहती है, नींद पूरी नहीं हो पाती है, जिसके कारण भी वो ठीक से डकार नहीं दिला पाती है। तो इस ऐसी कंडीशन में परिवार के अन्य सदस्य की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो बच्चे को डकार दिलाएं।
ये तो थे बर्पिंग से संबंधित कुछ सवाल और उनके जवाब। न्यूली बॉर्न बेबी और न्यूली मदर से रिलेटेड किसी भी क्वेरीज के लिए आप मेरे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।